हाउ टू स्विच टू जीबोर्ड। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आपका नॉर्मल कीबोर्ड से आप कैसे जीबोर्ड में स्विच कर सकते हैं। उसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे और यहाँ पे नीचे आके आपको एडिशनल सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पे लैंग्वेज एंड इनपुट पे जाना है और यहाँ पे आपको करंट कीबोर्ड के ऊपर क्लिक करना है और नीचे आपको कीबोर्ड का ऑप्शन शो होगा जीबोर्ड। तो जीबोर्ड पे आपको क्लिक करना है, वापस चले जाइए आपका कीपैड पे और चेक कीजिए जीबोर्ड यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप आसानी के साथ अपना जीबोर्ड को जो है स्विच कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।